Title of my poem is अवगुण। अवगुणी देखें दोष सभी में, अवगुणी देखें दोष सभी में, बस यही उनका है अवगुण। गुणवान निखारें गुण अपने, हर बात में होते हैं वे निपुण। भेद खोजते फिरते रहते, व्यर्थ दिखाते समझदारी। सुलझा नहीं सकते किसी की उलझन, करते हैं मुश्किलें बढ़ाने में हिस्सेदारी। एक बोल जो मीठा हो सकता है, उसमें कड़वाहट का जाल देते हैं बुन। अवगुणी देखें दोष सभी में, बस यही उनका है अवगुण। सरल होना इतना भी सरल नहीं, चातुरता से लड़ना पड़ता है। चंचल मन की हर चाल समझकर अपने आप से भिड़ना पड़ता है। जो मैल ना धो सको अपने अंदर का, कैसे परख पाओगे दूजे के सद्गुण। अवगुणी देखें दोष सभी में, बस यही उनका है आपको। थैंक यू। क्या बात है, एज ऑलवेज शॉर्ट एंड वेरी स्वीट। शायस्ता शायस्ता, आप बहुत दूर चले गई हैं मोबाइल के साथ सामने से, वी कैन सी यू। Listening to everybody got mesmerized. यस राकेश जी, एज यूजुअल नीलू जी की पोएम बहुत ही क्लास होती है, बहुत सिंपल वर्ड्स में बहुत डीप मीनिंग होता है इनकी पोएम्स में। तो रियली आई एंजॉयड दिस पोएम, बहुत अच्छा लिखा, थैंक यू। थैंक यू अस्मिता राकेश। अस्मिता नीलू जी, मेरी मम्मी भी एक राइटर हैं और वो हिंदी और मराठी में लिखते हैं, तो मैं सॉरी टू से बट हिंदी पोएम से ज़्यादा रिलेट और कनेक्ट कर पाती हूँ, क्योंकि शायद वो एक तो मातृभाषा है तो समझ में ज़्यादा अच्छे से आती है सिंपल। बट जो इम्पैक्ट आपकी पोएम ने मतलब सोचने पे वो मजबूर करता है ना, वो शब्द शब्द की जो चुनाव है वो सोचने पे जरूर मजबूर करता है कि वाह बहुत बढ़िया, वेरी थैंक नाइस। यू, मीन्स अ लॉट। थैंक यू, थैंक यू सो मच नीलू जी।